Please subscribe YouTube channel TTS 2.0. चिकन मसाला कंप्लीट रेसिपी। मिस्टर शेफ MD आलम राजा खान। चिकन मसाला रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए आपको नीचे दिए गए स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सामान और इंग्रेडिएंट्स: 500 ग्राम्स चिकन पीसेस, 2 large onions finely chopped, 2 tomatoes finely chopped, 2 to 3 green chilies slit, 1 tablespoon ginger garlic paste, 1/4 cup yogurt dahi, 1/4 cup cream malai, 2 tablespoons oil, 2 tablespoons ghee clarified butter, 1 teaspoon cumin seeds jeera. Whole spices: 1 bay leaf, 2 to 3 cloves, 2 to 3 green cardamom, 1 inch cinnamon stick. Dry spices: 1 teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon red chili powder, 1 teaspoon coriander powder, 1/2 teaspoon garam masala, salt to taste. Fresh coriander leaves and kasuri methi, dried fenugreek leaves for garnish. Steps: सबसे पहले चिकन को धोकर उसमें थोड़ा सा सॉल्ट और टर्मरिक पाउडर मिलाकर रख दीन। आइस 15 to 20 मिनट्स के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दीन। एक लार्ज पैन में ऑयल और घी गरम करिए। क्यूमिन सीड्स और होल स्पाइसेस ऐड करिए और उन्हें थोड़ी देर तक भून। ए फ्लैट चॉप्ड अनियंस ऐड करिए और उन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करिए। जिंजर गार्लिक पेस्ट को डालकर अच्छे से मिक्स करिए। ए फ्लैट चॉप्ड टमेटोज और ग्रीन चिलीज ऐड करिए। टमेटो सॉफ्ट हो जाने तक पकाएं। ड्राई स्पाइसेस, टर्मरिक, रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला और सॉल्ट ऐड करिए। अच्छे से मिक्स करिए। ए फ्लैट मैरिनेटेड चिकन पीसेस को ऐड करिए और यूज ब्राउन होने तक फ्राई करिए। योगर्ट और क्रीम को डालकर अच्छी तरह से मिक्स करिए। चिकन को ढककर धीमी आंच पर पकाएं, ओकेजनली मिक्सिंग करते रहें। चिकन मसाला अच्छे से कुक्ड होने पर कसूरी मेथी और चॉप्ड फ्रेश कोरिएंडर लीव्स से गार्निश करिए। ए फ्लैट आपका डिलीशियस रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन मसाला तैयार है। आइस राइस, रोटी या नान के साथ सर्व करिए और एंजॉय करिए। यह रेसिपी आपको एक ऑथेंटिक रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन मसाला प्रोवाइड करेगी। और कुछ जानकारी होना है तो कमेंट सेक्शन में आकर बता सकते हैं। Please subscribe YouTube channel TTS 2.0. Please like and share 2.0. Thanks for you.